अल्लाह रब्ल ने पूरी इंसानियत को एक एजेंडे पर पैदा किया है सिर्फ़ एक एजेंडा है और वह है अल्लाह की इबादत करना अगर हम अल्लाह की इबादत करते हैं तो ही हम दुनिया में और आखरत में कामयाब हैं लेकिन अगर कोई अल्लाह की इबादत नहीं करता वो दुनिया में भी नाकाम है और आखरत में भी नाकाम है अल्लाह की इबादत क्या है कि जिस चीज़ का अगर अल्लाह ने हुक्म दे दिया वो काम करना है और जो चीज़ इंसान के लिए फ़ायदा मंद नहीं थी अल्लाह ने उससे मना कर दिया उससे रुक जाना है जो हमारे फ़ायदे के लिए था वो हमारे लिए हलाल है वो अल्लाह ने हलाल करार दिया खाने का हुक्म दिया हम खाते हैं जो चीज़ हमारे लिए नुकसानदेह थी हमारे लिए बेहतर नहीं थी अल्लाह ने वो हम पर हराम कर दी है उससे रुक जाना वो इबादत हैरान कन बात यह है कि आज अगर कोई बंदा बीमार हो डॉक्टर उसे कह दे कि फ़लाँ फलाँ चीज़ तूने नहीं खानी तो हम डॉक्टर की हदयात पर मन अन अमल करते हैं पूरी पाबंदी करते हैं पूरा परहेज़ करते हैं कि फ़लाँ चीज़ मेरे लिए नुकसानदेह है मैंने वो चीज़ नहीं खानी लेकिन अफसोस की बात यह है कि जब यही बातें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फ़लाँ फलाँँ चीज़ें इंसान के लिए सही नहीं है इंसान रुकता नहीं है और फिर अगली बात डॉक्टर ने जो रोका है उससे हम रुकते हैं उससे हमारी सेहत सही होती है उसमें हमारा दुनिया का फ़ायदा है लेकिन जिन चीज़ों से अल्लाह ने रोका है उस उसमें दुनिया का फ़ायदा भी है और उसमें आख़रत का फ़ायदा भी है तो अगर अल्लाह की दी हुई दिए हुए अहकाम के मुताबिक हम खाएँ और अल्लाह के दिए हुए अहकाम के मुताबिक जिन चीज़ों से मना किया हम रुक जाएँ तो यही इबादत है तो फमाद जो बंदा इबादत करेगा उसकी दुनिया भी कामयाब हो जाएगी उसकी आखरत भी कामयाब हो जाएगी इबादत के अलावा कोई ऐसा नुस्खा कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसमें इंसान दुनिया और आख़रत में कामयाब होता है हाँ ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कह सकते हैं कि फ़लाँ काम करने से दुनिया का फ़ायदा होता है लेकिन आखरत के फ़ायदे के लिए यानी दुनिया और आखरत दोनों के फ़ायदे के लिए ज़रूरी है कि हम इबादत करें जो बंदा इबादत नहीं करेगा उसका आखरत में फ़ायदा नहीं होता लेकिन शैतान कभी नहीं चाहेगा कभी नहीं चाहेगा कि हम जो है वो आखिरत की तैयारी कर लें हमारा आखरत का फायदा हो जाए उसके लिए शैतान क्या करता है चूँकि शैतान तो हमारा अजय दुश्मन है वो तो कभी नहीं चाहेगा हम इबादत करें वो क्या करता है सबसे पहला काम तो उसका यह है कि वो हमें इबादत से रोक देता है आज देख लें बहुत सारे लोग रुके हुए हैं अल्लाह को मानते ही नहीं है सिरे से वजूद अल्लाह तला का मानते नहीं है इनकारी अल्लाह तला के साथ के तो शैतान का पहला काम है लोगों को अल्लाह ताली की ज़ात का इनकारी बनाना और उसके बाद शैतान का दूसरा एजेंडा क्या है कि लोगों को गाफिल कर देना आज देख लो हम कितने गाफिल हैं गफलत हमारी का अंदाज़ा आप लगाएँ कि हमें अजानें आती हैं एक दौर होता था स्पीकर भी नहीं होते थे और अजानें आती थी लोगों को लोग फिर भी मस्जिद के अंदर जमा हो जाते थे जबकि आवाज़ें आवाज़ नहीं भी आती थी टाइम भी लोगों के पास नहीं होता घड़ियाँ भी नहीं होती थी लेकिन आज घड़ियाँ भी हैं अलार्म भी हैं अजानें भी आती हैं पूरे शहर गूंजते हैं पूरे गांव, पूरे देहात सारा कुछ गूंज जाता है अजान की आवाज़ों से लेकिन हम वो अज़ान की आवाज़ सुनकर मस्जिद में आने के लिए तैयार नहीं हैं, हम शायद ये समझ लेते हैं कि पता नहीं मस्जिद में आना है और ये पता नहीं को मेरा को कितना को वक़्त ज़ाया हो जाएगा ठीक है हम अल्लाह के दीन के लिए अल्लाह अल्लाह के कामों के लिए अल्लाह का हुक्म मान कर अल्लाह के रास्ते में वक़्त देने को भी हम जो है वो कंजूसी करते हैं और शायद ये समझते हैं पता नहीं ये ज़ाया हो जाता है इसलिए हम अपना वक़्त जो है वो अल्लाह को देते नहीं है तो मोहतरम भाइयों ये बात याद रखिएगा जितना हम अपने वक्त को ज़ाया करेंगे अल्लाह की इबादत में वक़्त नहीं लगाएंगे उतना ही हमारी दुनिया भी तबाह होती जाएगी और आखरत भी तबाह होती जाएगी ये सादा सा असूल है अगर अपनी दुनिया और आखरत बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए सिर्फ एक ही चीज़ है वो है दीन रबा ना आती फिर दुनिया हसना और फिर आखिरत हसाना ये दुआ कसर से किया करें आला, आला मेरी दुनिया भी बेहतर बना दे और मेरी आखरत भी बेहतर बना दे तो इसलिए दीन एक एजेंडा है वहाद एजेंडा है जिस पर अमल करते हुए हम अपनी दुनिया और आख़रत बेहतर बना सकते हैं इसलिए हमें इस पर दीन को जो है वो वक्त देना है और दीन के लिए काम करना है ताकि हमारी दुनिया भी बेहतर हो सके और आख़रत भी बेहतर हो सके